दो बिल्ला बिल्ली साथ में घूम रहे होते हैं। तभी पीछे से पीक आता है और बिल्ली को उठा के लेके जाता है। बिल्ला उसके पीछे पीछे भगता है। दोनों में लड़ाई हो जाती है। पीक बिल्ले को घायल कर देता है। बिल्ली को साइकिल में बिठा के अपने घर लेके जाता है और बिल्ली काफी रोती है। और बिल्ला भी काफी रोता है और पीक बिल्ली से जबरदस्ती शादी कर लेता है और उसके साथ जबरदस्ती करता है। कुछ महीने बाद बिल्ली प्रेग्नेंट हो जाती है। फिर पीक बिल्ली की काफी सेवा करता है, अच्छा अच्छा खाना बना के खिलाता है और अपने होने वाले बच्चे के लिए बहुत सारी शॉपिंग कर लेता है। और फिर बिल्ली भी उसके साथ अच्छी तरह से रहने लगती है। तभी कुछ देर बाद उसके पेट में दर्द होने लगता है। तभी पीक एम्बुलेंस को फोन लगाते हैं और एम्बुलेंस से डॉक्टर के पास लेके जाते हैं। और फिर बिल्ली को एक छोटा सा बिल्ला होता है। तभी वहाँ पे बिल्ला आ जाता है और दो हंसने लगता है, बट एक लाइक की कमी है।